इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा, जैसा कि आप सबको मालूम है, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के टाइपिंग टेस्ट का परिणाम आज जारी हो चुका है। अब डीवी के लिए कितने कैंडिडेट को सेलेक्ट किया गया है और आपका डीवी कब से होगा और कितने स्टूडेंट को रिजेक्ट किया गया है और आप अपनी रैंक है वो कैसे देख सकते हो चंद सेकंडों में, उसके बारे में इस वीडियो में बात करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि डीवी का काम यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम अब विभाग का है और विभाग जब भी ऑनलाइन या ऑफलाइन करवाएगा, जब भी ये अपडेट विभाग की ओर से आएगी तो सबसे पहले आपको इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी। कट ऑफ आपको क्यों नहीं देखने को मिली, इसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करूंगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट देखें। सबसे पहले मैं बात करूंगा डीवी में कितने स्टूडेंट को सेलेक्ट किया गया है। जैसा कि आप सभी को मालूम है, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा जिसका परिणाम आपके 1 जुलाई को आयोजित हुआ था, अब जो रिजल्ट है वो आपके मेरिट है वो आपका जो 21 जनवरी को पेपर हुआ उसी के आधार पर बन रही है। टाइपिंग टेस्ट तो सिर्फ क्वालिफाई और डिसक्वालीफाई के लिए था, इसके मार्क्स नहीं जुड़ते हैं। अब बात करता हूं, जैसे कि आपके 3415 है आपके टोटल पद सूचना सहायक भर्ती परीक्षा, जिसमें से नॉन टीएसपी के है 3062 और टीएसपी के है 353। तो अब जो 3415 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में 2 गुना कैंडिडेट को शामिल किया जाएगा, यानी कि लगभग 6830 से भी थोड़े ज़्यादा होंगे, क्योंकि फिक्स नहीं होते, थोड़े ज़्यादा ही होते हैं हर बार। लगभग तक 7000 के करीब स्टूडेंट का डीवी लिया जाएगा। अब इनका डीवी कब स्टार्ट होगा ये अलग से बोर्ड द्वारा जब भी जानकारी मिलेगी आपको इस यूट्यूब चैनल पर बता दी जाएगी। सबसे पहले इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन भी ऑन रखिए। अब बात करता हूँ आप अपने रोल नंबर शॉर्ट तरीके से कैसे चेक कर सकते हो इस पीडीएफ में कि आपके रोल नंबर है या नहीं है। रोल नंबर तो सभी के हैं, लेकिन आपके चेक कैसे कर सकते हैं, तो चेक करने के लिए जिस भी पीडीएफ को आप ओपन करते हो सॉफ्टवेयर से, वहाँ आपको एक सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा। उस सर्च पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ मैंने सर्च पे क्लिक कर दिया है। इस सर्च पर क्लिक करने के बाद आपको अपने रोल नंबर लिखने हैं। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल के थ्रू पर लिख लिया 1788115 और मैंने कर दिया एंटर सर्च। जब मैंने ये सर्च किया रोल नंबर, तो आप देख सकते हैं हाईलाइट के रूप में आ चुका है, 25वीं रैंक है, ओबीसी मेल है। यानी कि इस तरह से आप अपने भी रोल नंबर चेक कर सकते हो। सर्च में जाओगे, वहाँ आपको अपने रोल नंबर सर्च करने हैं और आप अपनी रैंक देख सकते हो। जो आगे कोष्टक में है वो रैंक है, इसके बाद जो नंबर लिखे हुए हैं वो आपके रोल नंबर है। जैसे कि यहाँ 178815 लिखा हुआ है, उसके बाद आपकी कैटेगरी लिखी होगी और कैटेगरी में आप मेल हो फीमेल, उसके बाद वो लिखा होगा। अब कुछ स्टूडेंट को ये शिकायत होगी कि कुछ रोल नंबर है वो दोनों साइड ज़्यादा आ रहे हैं। जैसे कि कुछ स्टूडेंट के रोल नंबर यानी कि इस लिस्ट में है वो ज़्यादा ही संख्या हो रही है। तो ज़्यादा संख्या इस वजह से हो रही है कि नॉन टीएसपी और टीएसपी दोनों जगह कुछ स्टूडेंट के रोल नंबर है, इस वजह से ये संख्या आपको ज़्यादा लग रही है। अब मैं बात करूँगा कितने स्टूडेंट को डिसक्वालीफाई किया है टाइपिंग टेस्ट के लिए। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सूचना सहायक भर्ती परीक्षा से डीवी से रिलेटेड जो भी अपडेट आएगी सबसे पहले आपको इसी यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेगी। तो आप देख सकते हैं, भाग द्वितीय अर्हता टंकन गति परीक्षण में 2365 अभ्यर्थियों को अयोग्य घोषित किया गया, यानी कि 2365 स्टूडेंट का रिजल्ट डिसक्वालीफाई किया है टाइपिंग टेस्ट में। और टाइपिंग टेस्ट में कितने स्टूडेंट शामिल थे तो आपको मालूम ही है, जब 1 जुलाई को रिजल्ट आया था तो उसमें आपने देखा होगा रिक्त पदों के 3 गुना स्टूडेंट को, यानी कि लगभग 10,668 को टाइपिंग टेस्ट में शामिल किया गया है। और टाइपिंग टेस्ट की अटेंडेंस 88% थी, तो उस हिसाब से लगभग 9,387 कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट जिन्होंने दी थी, उनमें से 2,365 को डिसक्वालीफाई किया है। डिसक्वालीफाई इसलिए किया है कि जो न्यूनतम अर्हता दे रखी थी 300 वर्ड हिंदी और 300 वर्ड इंग्लिश, जिन्होंने क्रॉस नहीं की है उन सभी को डिसक्वालीफाई कर दिया गया है। अब बाकी का बच्चा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसको लेकर यहाँ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि उक्त अभ्यर्थियों में से यथेष्ट संख्या में अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन हेतु अलग से सूचित किया जाएगा। अब डीवी के लिए अलग से जब भी सूचित किया जाएगा आपको इस यूट्यूब चैनल पर बता दिया जाएगा, इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन भी ऑन रखिए। अब डीवी विभाग ऑनलाइन कराएगा या ऑफलाइन करेगा, बोर्ड द्वारा डीवी को लेकर शेड्यूल कब जारी होगा, कि स्क्रूटनी आवेदन कब से शुरू होंगे, उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने, ये जैसी इन्फॉर्मेशन आती रहेगी आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी।